पहले आप ये सुनिए। ये सुना है कि बहुत घोर अंधेरी होगी, कब्र का खौफ न रखना ऐ दिल, वहाँ सरकार के चेहरे की जियारत होगी। कभी आशिक कभी कभी बल्ले लाया, अरे जिसकी कसमें मेरा रब खाता है। क्या बात है, क्या बात है। कितने दिलकश मेरे महबूब की सूरत हो।